कैसे कैसे ख्यालों में खो जाते थे हम, कि ना जाने कैसे कैसे ख्यालों में खो जाते थे हम। कोई डांट भी देता था रो जाते थे हम। आज तो नींद की गोलियां भी खाकर नींद नहीं आती, पहले तो एक माँ की लोरी में ही सो जाते थे। कि माँ ना होती तो वफा कौन करता, कि माँ ना होती तो वफा कौन करता, ये ममता का हक अदा कौन करता। हे बाबा हर एक की माँ को सलामत रखना, वरना हमारी सलामती की दुआ कौन करता। ओ माँ, ओ माँ, चार लाइनें कहता हूँ, अच्छी लगी जरूर ताली बजा कर आशीर्वाद देना। कि माँ की दुआ कभी खाली नहीं जाती, कि माँ की दुआ कभी खाली नहीं जाती। और ये बात तो भगवान से भी टाली नहीं जाती, कि बर्तन माज कर 4 बेटों को पाल लेती है वो माँ, पर दुल्हन आने पर उन 4 बेटों से एक माँ पाली नहीं जाती। कि बताया है कि तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएंगी, तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएंगी। तू ले ले माँ की दुआएं तेरे काम आएंगी। और ये चलेंगे उस माँ को याद करते हुए जिस माँ ने हमें जन्म दिया है। तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएंगी, तेरे जीवन में खुशियां तमाम आएंगी। ले ले माँ की दुआएं तेरे काम आएंगी, ले माँ की दुआएं तेरे काम आएंगी। ऐसे नहीं, आनंद जब आएगा जब दोनों हाथ सीधे करोगे। ये भजन है रागनी में, समझ उठा के दोनों ताली बजा के। ओ माँ, ओ माँ, माँ तू कहाँ, माता है जन्मदाता, माता ही जग चलाए, माता है जन्मदाता, माता ही जग चलाए। होता है जब अंधेरा माँ रोशनी दिखाए, होता है जब अंधेरा माँ रोशनी दिखाए। उपकार हम पे माता कैसे उतारा जाए, 9 महीने मुझको रखा मैया ने दुख उठाए, मैया ने दुख उठाए, मैया ने दुख उठाए। सुनेगा कि 9 महीने तन के सांचे में ढालती है माँ, 9 महीने तन के सांचे में ढालती है माँ। फिर जन्म देती है हमको पालती है माँ, फिर जन्म देती है हमको पालती है माँ। कि माँ ने पैदा किया तो अपनी पहचान है, माँ हमारी तुम्हारी सबकी भगवान है। कौन कौन उस माँ को भगवान मानता है, एक बार सीधे हाथ करके जरूर बताओ। प्रेम से जगह बोलो अपने माता पिता की। बड़ाई चलते हैं उस ममता की, और जिस ममता ने बड़ा कर दिया। ये है माँ की ममता, ये है माँ की ममता, ये है माँ की ममता, ये है माँ की ममता। ये है माँ की ममता। क्या है माँ की ममता? बोलते रहिए, आज भी आनंद आएगा। ये है माँ की ममता, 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 ये है माँ की ममता। अब सुनिएगा किस्सा, किस्सा उस समय का जब एक घर से जवान बेटा कहीं दूर प्रदेश में जाता है, तो घर वालों से फरमाइश आती है। फरमाइश किस तरीके से सुनिएगा। जब कोई परदेश जाता है बेटा, हाँ जब कोई परदेश जाता है बेटा, हाँ जी कौन जाता है बेटा। शुरू दौर होता है फरमाइशों का, शुरू दौर होता है फरमाइशों का। कि छोटा भाई कहता है मेरे लिए
बच्चे तो ताली बजा के जरूर आशीर्वाद दीजिएगा। मगर माँ कहती है तू कुछ भी ना लाए, मेरा लाल वापस मेरे घर को आए, मेरा लाल वापस मेरे घर को आए। ये होती है माँ की ममता। एक कहानी याद आ रही है, अगर आपकी मर्जी हो तो सुना दूं। कहानी मिलकपुर धाम की। एक बार प्रेम से जयकारा बोलो बाबा मोहन राम की। ऐसे नहीं, बाबा मोहन राम जी का दोनों हाथ उठा कर बोलो बाबा मोहन राम की। मिलकपुर धाम में होली वाले दिनों में बहुत बड़ा मेला लगता है। उस मेले की घटना है, एक छोटा बच्चा अपनी माँ से कहता है, माँ मुझे उस मेले में घूमने जाना है। तो वो माँ कहती है, बेटा वो मेला बहुत बड़ा है, तू खो जाएगा, तू मेरा अले का बच्चा है, मैं तुझे कैसे ले जाऊं। लेकिन वो बच्चा अपनी माँ के सामने जिद चला देता है। सुनिएगा क्या होता है। मिलकपुर धाम में मेला लगा हुआ भारी, मिलकपुर धाम में मेला लगा हुआ भारी। माँ और बेटने की देखने की तैयारी, माँ और बेटने की देखने की तैयारी। निल्हा दुल्हा कर अपने लाल को सजाया है, नजर ना लग जाए काजल उसे लगाया है। आनंद जब आएगा आधा मैं बोलूआ था, आप कुछ समझ जाए। निल्हा दुल्हा कर अपने लाल को सजाया है, नजर ना लग जाए काजल उसे लगाया है। लाल को गोद लिए माँ वो चलने लगी, लाल को हंसता देख ममता में चलने लगी। माँ ने उसे दिलाया है, फिर अपने लाडले को झूले में झुलाया है। और ये फिर क्या होता है सुनिएगा। भीड़ जोरों की थी, बच्चे का हाथ छूट गया, इसी बीच में माता का साथ छूट गया कि उसके बच्चे को एक औरत ने चुराया था, बड़ी जालिम थी, अपने घर में ही छुपाया था। और आप सभी को पता है, जब एक माँ का लाल बिछड़ जाता है तो उस माँ की रो रो करके क्या हालत हो जाती है। सुनेगा कि ढूंढते उस माँ की आंखें भर आई, वो रोती दुखियारी वापस अपने घर आई। बच्चा चुर गया, लेकिन उसे माँ बाबा मोहन राम पर यकीन था कि बाद एक साल वो मेला जरूर आएगा और अगले साल मैं अपने बच्चे को ढूंढने जरूर जाऊंगी। एक बार प्रेम से जयकारा बोलो बाबा मोहन राम की जय। कि बाद एक साल के वही मेला आया है, लाल को ढूंढने माता ने पग बढ़ाया है, लाल को ढूंढने माता ने पग बढ़ाया है। वही औरत उसी बच्चे को लेके आई थी। कौन सी औरत? जिसने उसका बच्चा चुराया था। वही औरत उसी बच्चे को लेके आई थी, जैसे वो अपना लाल बन सवर के लाई थी। और वो माँ, असली माँ, अपने बच्चे को पहचान लेते और अपने पति से कहती, सुनेगा कि अपने पति से कहने लगी, मुन्ना वो हमारा है कि झपट कर छीन लिया, ना सोचा ना विचारा है। अब दोनों माओ में लड़ाई हो रही है। सुनिएगा किस तरह से। नकली माँ कहने लगी नूरे नजर मेरा है, असली माँ कहने लगी असली पिशन मेरा है। और फिर वहां पर उपस्थित भीड़ कहती है, यदि बच्चा इसके पास है तो इसी का होगा। तो असली माँ से कहते हैं कि तू को इस बच्चे की पहचान ही बता। तो दोनों माँ पहचान ही बता रही है। सुनेगा कि नकली माँ कहने लगी, अरे छोड़ दे मेरा दिल है। असली माँ कहने लगी, इसके पीठ पर दिल है। असली माँ कहने लगी, इसके पीठ पर दिल
मंदिर है। फिर वहां पर जो भीड़ इकट्ठी हो जाती है, भीड़ को देखकर पुलिस वाले भाग कर आते हैं, उस बच्चे को छीन करके ले जाते हैं। सुनिएगा क्या होता है। शोरगुल सुनकर वहां पर पे पुलिस आई है, बच्चे को लेकर के उन दोनों को उसने छोड़ दिया। तुम अदालत में आओ, दोनों को ये हुक्म दिया। बच्चे को ले लिया और दोनों माओ से कह दिया कि 2 दिन बाद तुम्हारी कोर्ट में तारीख है, कोर्ट में आ जाना, उस बच्चे को ले जाना। और जब वहां के जज साहब के पास वो फाइल पहुंचती है तो जज साहब बड़े घबरा जाते हैं, कहते हैं कि वहां के जज साहब बड़े ही विद्वान रहे, फैसला देता हूँ साक्षी मेरा भगवान। भगवान को साक्षी मानकर जज साहब उस केस को शुरू कर देते हैं। सुनिएगा क्या होता है। कहा जज साहब ने इस बच्चे के टुकड़े कर दो, एक दो इसको, एक इसकी झोली में धर दो। ये सुनकर नकली माँ खुश हो जाती है। नकली माँ कहने लगी कि लाओ तलवार और जल्दी से टुकड़े कर दो। असली माँ कहने लगी 5 की झोली भर दो। असली माँ कहने लगी 5 की झोली भर दो। ये बात सुनकर जज साहब उस असली माँ से कहते हैं कि अगर ये तेरा बच्चा नहीं तो इस बांझ को दे दिया जाएगा। तो असली माँ रो रो करके कहती है, क्या कहती है, अच्छी लगे तो दोनों ताली बजाकर आशीर्वाद देना कि मुझे इसका गम नहीं कि दूर सितारा होगा, मारो ना मेरे लाल को, एक एहसान तुम्हारा होगा। शर्मिंदा मत करो जी। ये बात सुनकर सारी कचहरी चुप हो जाती है, सबकी आंखों में आंसू भर आते हैं। जज साहब ने खेल कर डाला, नकली औरत को 7 साल जेल कर डाला। नकली औरत को 7 साल जेल कर डाला। हाँ जी, कितने साल जेल कर डाली? 7 साल। ये होती है माँ की ममता। क्या होती है? माँ की ममता। एक बार हाथ उठाएंगे जिसको भेंट पसंद आई है, हाथ नीचे मत करना, ताली बजाकर। ये है माँ की ममता, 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 ये है माँ की ममता। इसलिए कहता हूँ अपनी माँ को मना, कि जिनकी अम्मा पे भी हयात है उनके लिए, कि साधु संतों ने भी बताया है, चाहे कितनी ही भंडारे करा लो, कितनी ही जगराते करा लो, चाहे कितने बड़े भंडारे हो जाए, अगर घर की माँ उदास है तो उस माँ को मनाने से कोई फायदा नहीं है। इसलिए कहा है अपनी माँ को मना, वो माँ मान जाएगी। ऐसे नहीं उठा के जरा हाथ, तू ले माँ की दुआएं तेरे काम आएगी, ले माँ की दुआएं तेरे काम आएगी। तेरे जीवन में खुशियाँ तमाम आएंगी, तेरे जीवन में खुशियाँ तमाम आएंगी। तू ले माँ की दुआएं तेरे काम आएगी, ले माँ की दुआएं तेरे काम आएगी। एक बार सभी अपनी शुद्ध वाणी सुषमा को याद करते हुए चलेंगे। मजाक नहीं कर रहे, एक बार उठा के जरा हाथ। जिसके प्रेम में अपनी माँ की भावना है उठा के, किसी को जबरदस्ती नहीं करूंगा। जिसको ये भेंट समझ में आ रही है, जितनी भी भंडारे में बैठे हुए हैं, ओ माँ